राजधानी दिल्ली में प्रदूषण को लेकर महाभारत जारी है। आम आदमी पार्टी का कहना है कि केंद्र सरकार उन्हें प्रदूषण के मामले में सहयोग नहीं कर रही, तो वहीं केंद्र सरकार का दावा है कि दिल्ली सरकार ने अपने कामों को ईमानदारी से नहीं किया, जिसकी सज़ा दिल्ली भुगत रही है। इसी मुद्दे पर बातचीत करते हैं सांसद प्रवेश वर्मा जी से। प्रवेश जी, कल संसद में आपका जोरदार भाषण रहा और जिस तरह से आपने कहा कि आम आदमी पार्टी अपनी जिम्मेदारियों को सही से नहीं निभा रही और लोगों को कहीं ना कहीं बरगलाने की कोशिश कर रही है, आपको क्या लगता है कहाँ पर कमी रही पॉल्यूशन के मामले में? देखिए, जब हम वहाँ पर जो भी सांसद बात कर रहा था वो वहाँ पर ये बात को रख रहा था कि कौन कौन से कारण है दिल्ली में प्रदूषण के लिए। तो सबसे बड़ा कारण है व्हीकल, उसके बाद में कारण है जो इंडस्ट्रियल गैसेस हैं, जो डस्ट है, उसके बाद में कारण है जो ट्रैफिक का कंजेशन है, और जो सबसे कम कारण वहाँ पे बताया गया सारे रिपोर्ट्स में भी वो है पराली का। पराली 365 दिन में से 40 दिन जलती है आसपास के राज्यों में, मगर दिल्ली में 365 दिन में से 200 दिन सीवियर स्थिति रहती है, लोग सांस नहीं ले पाते। तो बाकी के जो 160 दिन हैं, तब क्या कारण है कि दिल्ली का पॉल्यूशन जो है वो इस स्तर तक पहुंच जाता है? तो उसके कारण दिल्ली की ट्रैफिक कंजेशन है, दिल्ली की सड़कें हैं, दिल्ली में डस्ट जो उड़ती है, दिल्ली में जो अपना इतने सारे इंडस्ट्रियल एरिया हैं उनकी गैसेस है, और दिल्ली की जो हमारी परिवहन व्यवस्था है, जो हमारे व्हीकल्स हैं, जो आज 1 करोड़ 10 लाख व्हीकल दिल्ली की सड़कों पर घूम रहे हैं और बाहर के राज्यों से बहुत सारे आते हैं। तो हमने कहा कि एक अरविंद केजरीवाल ने सारा दोष पराली के ऊपर डालकर बाकी चीज़ों से पीछा अपना छुटा लिया, क्योंकि बाकी सारे जितने भी कारण हैं वो दिल्ली सरकार के अधीन हैं। उन्होंने 5 साल में कोई इसके ऊपर में काम नहीं किया। तो वो ये बताएं कि उन्होंने 5 साल में क्या क्या कदम उठाए दिल्ली के प्रदूषण को कम करने के लिए, ना कि जब 2 महीने के बाद में चुनाव आने वाला है एकदम से प्रदूषण आता है और सारा दोष वो हरियाणा पंजाब के ऊपर में डाल देते हैं। तो कहीं ना कहीं लोगों में भी चर्चा का विषय बनता है कि क्या सारा पराली के कारण है, मगर जब हम उसकी रिपोर्ट देखते हैं तो ये पता लगता है कि पराली के कारण नहीं है, जो दिल्ली सरकार ने काम करने थे वो जो नहीं किए उसके कारण है। सुप्रीम कोर्ट में भी मामले की सुनवाई चल रही है और कोर्ट ने भी कहा है कि ओड इवन कोई स्थायी समाधान नहीं है, पुरानी रिपोर्ट भी आप पेश कीजिए। आपको लगता है कि बार बार सरकार ओड इवन लागू कर देती है, इससे दिल्ली को कोई फ़ायदा होता है या सिर्फ लोग इससे कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होते हैं? देखिए, इवन ऑड पिछले साल क्यों नहीं लागू किया, 2018 में क्यों नहीं लागू किया? अगर इवन ऑड का फ़ायदा होता है तो हर साल उसको लागू करना चाहिए, मगर 2018 में क्यों नहीं लागू किया? 2019 में जब चुनावी वर्ष है तो ही क्यों लागू किया गया? वो इसलिए लागू किया गया क्योंकि इसके बहाने से अरविंद केजरीवाल ने इवन ऑड स्कीम के अंदर 70 करोड़ रुपए का विज्ञापन अपना पास करवाया। 70 करोड़ रुपए दिल्ली की जनता का जो पैसा अनऑथराइज्ड कॉलोनी में लगना था, गांव में लगना था, वो सारा पैसा उन्होंने अपने प्रचार में लगवाया। उनका उद्देश्य केवल अपना प्रचार करना है, दिल्ली की जनता का पैसा वो विज्ञापनों में खर्च करना है, यही इसका उद्देश्य है। आपकी नज़र में सरकार ने कहाँ पर चूक की? देखिए, सरकार ने कोई भी इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं बनाई, कोई भी एक्शन टेकन रिपोर्ट नहीं बनाई, कोई भी उन्होंने कभी भी हम अपना सांसदों से मिलकर बात नहीं करी, कभी भी हमने तो 4.5 साल में सुना नहीं कि सरकार ने कोई हरियाणा के मुख्यमंत्री से मिले हों, पंजाब के मुख्यमंत्री से मिले हों, या कभी हमें बुलाया हो या कोई मीटिंग करी हो। जब ये स्थिति आ जाती है सर के ऊपर में, तब ये सरकार अपना प्रचार कर देती है और सारा दोष दूसरों के ऊपर में डाल के अपना पीछा छुटा। वो ये कहते हैं कि जब सांसदों को बुलाया जाता है तो वो इंदौर पहुंच जाते जलेबी खाने के लिए, मीटिंग में अवेलेबल नहीं होते। देखिए, वो पार्लियामेंट की स्टैंडिंग कमेटी है, वो जब स्टैंडिंग कमेटी होती है तो वहाँ पर जो है उससे अरविंद केजरीवाल का कोई लेना देना नहीं है। और एक कमेटी की मीटिंग से दिल्ली का पॉल्यूशन कम नहीं होता कि कोई कमेटी की मीटिंग में कोई गया या नहीं गया, उससे दिल्ली का पॉल्यूशन कम नहीं होता। दिल्ली का पॉल्यूशन कम होता है कदम उठाने से। तो वो ये दिल्ली की जनता को भटका रहे हैं, उन्होंने एक अपना रुपए का भी काम दिल्ली के प्रदूषण को कम करने के लिए नहीं किया। एक आपके बयान पर आम आदमी पार्टी खासी खफा है। आपने कहा कि पहले सिर्फ अरविंद जी खास थे, पूरी दिल्ली खास रही है। आपका कहना है कि आप पर्सनल अटैक अरविंद केजरीवाल पे कर रहे हैं? मैं किसी पे कोई पर्सनल अटैक नहीं कर रहा। मैं तो चाहता हूं कि केजरीवाल जी की खांसी भी ठीक हो जाए और दिल्ली वालों की भी खांसी ठीक हो जाए। एक आखिरी सवाल, आप खुद सांसद हैं, लोगों को काफ़ी उम्मीदें हैं भाजपा से, तो आप से क्या समाधान के तौर पर क्या उम्मीद लगाई जाए कि आप लोग केंद्र में हैं, दिल्ली में 7 सीटें बीजेपी के पास है, आप लोग क्या करने वाले हैं? हम निश्चित रूप में दिल्ली में सरकार बनाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। तो ये थे सांसद प्रवेश वर्मा, पूरी तरह से कॉन्फिडेंट है कि आने वाले दिल्ली के विधानसभा चुनावों में जिस तरह से आम आदमी पार्टी दिल्ली के मुद्दों पर फेलियर हुई है, इन मुद्दों को उठाते हुए भाजपा आगे बढ़ेगी और विधानसभा चुनावों में दिल्ली में भाजपा का बनवास खत्म हो जाएगा। कैमरामैन विवेक के साथ मुकेश गुप्ता, दिल्ली।